हे एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल फ्रेंड्स। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आपकी स्विंग मशीन, ऑटोमेटिक स्विंग मशीन का प्रेशर फीट हम कैसे चेंज करते हैं। अब प्रेशर फीट क्यों चेंज करेंगे, सबसे पहले ये बताओ, ठीक है। प्रेशर फीट हम इसलिए चेंज करते हैं क्योंकि हर काम करने के लिए स्विंग मशीन पे, आपको पता ही ऑटोमेटिक स्विंग मशीन जो है वो मल्टीटास्किंग है, बहुत सारे काम करती है। तो हर काम करने के लिए हमें एक अलग तरह का प्रेशर फीट उस पर लगाना पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल आपको पीको करना है अगर, तो आप नॉर्मल प्रेशर फीट के साथ तो नहीं करोगे ना, उसके लिए आपको पीको वाला लगाना है। तो ये चेंज कैसे करना है प्रेशर फीट, और ये प्रेशर फीट होते क्या क्या हैं। चेंज पे तो मैंने आई थिंक वीडियो बनाई हुई है, यस, मैं लिंक दे दूंगी उसका कहीं ऊपर। तो ये होते क्या है प्रेशर फीट, और कितने तरह के प्रेशर फीट होते हैं। ऑनलाइन अगर आप चेक करो तो बहुत तरह के अवेलेबल हैं। फॉर एग्जांपल 54 का सेट है, 40 का सेट है, और लाइकवाइज मैंने भी 36 या इतने का ही सेट मंगाया था। और वो मैं आपको पूरा बताऊंगी आज की उसमें कितने प्रेशर फीट हैं और हर एक का क्या पर्पज है, ठीक है। और एक एक करके मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगती है, देखिए इस सब चीज़ में बहुत मेहनत लगती है। सबसे पहले तो स्विंग मशीन निकालनी पड़ती है बाहर, पर ऑल्दो वो बड़ी लाइट वेट है, बट स्टिल यार काम धाम छोड़ के पहले ये करना पड़ता है। तो बहुत मेहनत लगती है फ्रेंड्स। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ एक लाइक दे दो, ठीक है। और अगर और अच्छी लगती है, चैनल और अच्छा लगता है या आपको और जानना है इससे रिलेटेड, तो आप चाहो तो आप सब्सक्राइब भी कर सकते हो। और सब्सक्राइब करना बिल्कुल टोटली फ्री है, ठीक है, उसके कोई चार्जेस नहीं है सब्सक्राइब करने के। आप चाहें तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड मैंने आगे भी वीडियो शेयर की हुई है मेरे चैनल पे, वो डिटेल्ड वीडियो है। ये बिल्कुल छोटी सी वीडियो है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। कैसे चेंज करते हैं, देखो, आपको सबसे पहले फीट सेलेक्ट करना है, जो फीट आपको लगाना है। फॉर एग्जांपल मुझे ये वाला फीट लगाना है, लेट इट भी मुझे इंटरलॉक या पीको करना है। ये पीको वाला फीट है, पीको करना है मुझे, तो ये मैंने चेंज करना है, ठीक है। तो मैं क्या करूंगी, मैंने पहले भी बताया हुआ आपको, इस स्विंग मशीन में जहां आपका पाउंड जुड़ा होता है ना, उसके बिल्कुल पीछे एक ऑन ऑफ जैसा स्विच होता है, उसको आपको एक बार दबाना है, ठीक है। तो आपका वो पहले वाला, ये देखो मैं दबाऊंगी भी, पहले वाला पाँव नीचे गिर जाएगा, आपका खुद ही गिर जाएगा, वो आपको कुछ नहीं करना। और इस सब प्रोसेस में मेक श्योर सुई आपकी ऊपर होनी चाहिए, ठीक है। तो वो, ये देखो मैंने दबाया, गिर गया ना खुद ही। बस अब आपको इसको एग्जैक्टली वहां रखना है जहां से वो हटाया था, सुई वाली जगह पे, जहां सुई अंदर जाने की जगह रखनी है, ठीक है। तो एक रॉड सी होती है, उसके नीचे आपको सेट करना है। ये रॉड देख रहे हो आप, ये इसके नीचे, क्लिप के नीचे सेट करके इसको नीचे करना है, ठीक है। नीचे किया जैसे ही आपने इसको ऐसे, और पीछे वही ऑन ऑफ वाला बटन दोबारा दबा देना, वो खुद फिट हो जाएगा, ठीक है। तो ये देखें, ये हो गया फिट। बस अब इसके बाद आप अपना जो भी डिजाइन करना चाहें आप कर सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत इजी है ये चेंज करना। और भी वीडियोस हैं, आप चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी है थोड़ी सी भी, तो आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। और हाँ, अगर कोई भी डाउट है तो यू कैन आस्क मी इन द कमेंट सेक्शन। किसी भी तरह का डाउट है तो आप मेरे को पूछ सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय।